चलिए, हाय किड्स, वेलकम टू माय चैनल। चलिए आज की क्लास में हम लोग एनिमल्स के नेम पढ़ने वाले हैं। आप लोग सोचेंगे कि पीछे मैम ने तो 1 से 100 तक के नंबर्स 1 से 100 तक के स्पेलिंग लिखे हैं, है ना? तो फिर ये एनिमल्स के नेम कहाँ से हमको लर्न करवाने वाले? लेकिन आप लोगों को हमारी पूरी क्लास को देखना है। अभी हम लोग एनिमल्स के नेम पढ़ने वाले हैं, तो चलिए फटाफट से हमारे साथ में लर्निंग करने के लिए रेडी हो जाइए। बाद में हम लोग 1 से 100 तक के नंबर्स और 1 से 10 के स्पेलिंग्स भी लर्न करने वाले हैं। ओके, चलिए। A, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। सब बच्चे को मेरे साथ साथ में बोलना है। कितने बच्चे मेरे से बोल रहे हैं? मेरे साथ साथ में कितने बच्चे बोल रहे हैं? हमारी क्लास को लाइक कीजिए तो मुझे पता चलेगा। ओके, आप लोग क्लास तो अटेंड कर लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते, लर्निंग भी कर लेते हैं, है ना? चलिए मेरे साथ साथ में बोलिएगा। ओके, चलिए। 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 and 30. Say 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 and 40. Say 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 and 50. Say 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 and 60. Say 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Say 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, and 80. Say 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Say 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100 से 100। तो बच्चों अभी हम लोगों ने ओ
99, 100 से 100। तो बच्चों अभी हम लोगों ने 1 से 100 तक के नंबर्स को फटाफट से लर्न कर लिया है ना। चलिए अभी हम लोग 1 से 10 के स्पेलिंग्स को भी लर्न करेंगे, तो वो भी आप लोगों को मेरे साथ साथ में बोलना है। मेरी स्टिक के ऊपर आप ध्यान रखिएगा और मेरे साथ साथ ही बोलने का प्रयास कीजिएगा। ओके, चलिए 1 ONE, 1 बोलिए मेरे साथ। ONE, 1। 2 TWO, 2 बोलो। TWO, 2। 3 THREE, 3। THREE, 3। 4 FOUR, 4 बोलो मेरे साथ। FOUR, 4। 5 FIVE, 5 से बोलो बोलो। FIVE, 5। 6 SIX, 6 बोलो। SIX, 6। 7 SEVEN, 7 बोलो मेरे साथ। SEVEN, 7। 8 EIGHT, 8 बोलो। EIGHT, 8। 9 NINE, 9 से बोलो बोलो। NINE, 9। 10 TEN, 10 बोलो। TEN, 10। तो बच्चों अभी हम लोगों ने 1 से 100 तक के नंबर्स को लर्न कर लिया और 1 से 10 के स्पेलिंग्स को भी लर्न कर लिया। ओके, तो चलिए आज की क्लास को हम लोग यहीं पे खत्म करेंगे। अभी थोड़ी देर के बाद की नई क्लास में हम लोग नर्सरी की कुछ नई लर्निंग करेंगे। ओके, बाय किड्स, टेक केयर।